पाणीपाग को नहीं आसला आउ किछि गुरुत्वपूर्ण खबर निश्चय जानतु कौन रही पाणीपागर ताजा अपडेट एसत क्यों क्यों जिले में हवाक जाऊँगी प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा जहाँकि धनजीवन नष्ट होगा सहित आपण मान जिले में वर्षा परिस्थिति भयंकर रहा सहित किसी जिला को दि जाएगी येलो वार्निंग। तो ओडिशार क्यों क्यों जिले में येलो वार्निंग जारी कर आउ क्यों क्यों जिले में प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा संभावना रही निश्चय जानी रखु। सर्वप्रथमे भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तरफ जारी होती गुरुत्वपूर्ण सूचना जहाँकि पाणीपागर ताजा अपडेट जानापी निश्चय वीडियो को शेष पर्यंत देखो। नमस्कार दर्शक बंधु टी ओडिया समस्त को स्वागत। तो चलतु जान सर्वप्रथमे कौन रही पाणीपागर ताजा अपडेट जहाँकि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी कर सूचना अनुसार एमती किसी जिला रही जहाँकि प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। तो से क्यों क्यों जिला रही सर्वप्रथम आपको जन दूसरी जमीक बंगोपसागर सृष्टि होता घूर्णिबल लघुचाप रूप नहीं सक्रिय थी समय ओडिशार विभिन्न जिले में वर्षा परिमाण देखा मिली। सहित आज 24 घंटा मध्य क्यों क्यों जिले में प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा निश्चय जानी रखु। से जिला गुड़िक होती सुंदरगढ़ केउझर और मयूरभंज। तो यही तीनोटी जिले में प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा होवार संभावना रही। तो दर्शक बंधु आपने जिले में रही निश्चय कमेंट में जनातु आपंकर एरिया केते परिमाण में एत पर्यंत वर्षा होती कि ना कि वर्षा होची कि ना। सहित किसी जिला को जहाँकि दि जाएगी येलो वार्निंग ता सहित 9 और 10 तारीख में अधिकांश जिले में अधिक परिमाण में वर्षा होवार संभावना रही। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर दि जाइथिबा सूचना अनुसार आसंता काली ठारू उत्तर ओडिशा समेत दक्षिण ओडिशार किछि जिले में वर्षा होई पारे। गोटे दिन में पाखापाखि कोरापुट गजपति गंजाम रायगड़ा संबलपुर नयागढ़ खुर्दा कटक ढेंकानाल सुंदरगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज जिले में गोटे दुईटी स्थान में प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा होवार संभावना रही जहाँकि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना रही। यह सहित जमीक कही सुंदरगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज जिले में यही तीनोटी जिले में जहाँकि प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। ये सबुठारु बड़ खबर। तो निश्चय आपने सजग रही था यही सब जिले में। सहित किसी जिला को दि जाएगी येलो वार्निंग। तो येलो वार्निंग होता जिला गुड़िक रही कंधमाल नयागढ़ खुर्दा कटक ढेंकानाल सुंदरगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज। तो यही जिला मानक जहाँकि स्वल्प धरणर वर्षा होवार संभावना रही। केवल यही तीनोटी जिला को छाड़देला आउ सबू जिला गुड़िक स्वल्प धरणर वर्षा होगा सहित उपकूलवर्ती जिला गुड़िक जो गुड़िक रही से जिला गुड़िक स्वल्प धरणर वर्षा होवार संभावना रही। ये थी आंचलिक पाणीपाग केन्द्र ताजा अपडेट जहाँकि आपको केमती लगे आज वीडियो निश्चय कमेंट कर जनवा सहित वीडियो को निश्चय एक लाइक कर दी चैनल को सब्सक्राइब कर निश्चय सब्सक्राइब कर।